तो गाइस जैसा कि देख सकते हो हमने क्या मंगाया क्या मिला। वाओ वाओ फ्लिपकार्ट वालों, एक बात बताओ, माना कि तुम यार सेल कर रहे हो। दिस विशाल, मैं आया हूँ आज इस चैनल पे अनबॉक्सिंग करने के लिए। अनबॉक्सिंग किसकी है? बिल्कुल सही बताना, टाइटल आपने जो देखा है वही होने वाली है अनबॉक्सिंग। हाँ जी, रिंग लाइट की अनबॉक्सिंग है। तो देखते हैं यार इस रिंग लाइट की अनबॉक्सिंग कैसी लगती है। देखने में तो बहुत बड़ा है डब्बा, देखते हैं अंदर कैसा माल निकलता है। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ लगातार, और साथ के साथ सब्सक्राइब और शेयर मार दीजिए। थैंक्स। तो ये हमारा प्रोडक्ट देखने में तो बाहर से अच्छा लग रहा है। फिलहाल अंदर से देखते हैं क्या होता है। फिलहाल ऊपर की तरफ यहाँ पे एक स्टिकर छपा हुआ है जिसमें बारकोड वारकोड लगा हुआ है। बहुत सी ऐसी कुछ लिखी हुई है। देखते हैं बैक साइड में कुछ है नहीं है। बैक साइड में कुछ है, कुछ भी ऐसा चीज़ दिखा नहीं है, सिर्फ आगे की तरफ लिखा हुआ है। ये हमारा चाकू जो काटने के बहुत से काम आ सकता है। अब फिलहाल आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ के यहाँ पे काटने की जगह ढूंढ रहा था, काटने की जगह मुझे मिली नहीं, तो मैं कहीं से भी काटने की कोशिश करता हूँ। यहाँ से दो बार कट मारता हूँ तो अलग सा गत्ता ही आधा बाहर निकल जाता है। यानी इतनी गंदी पैकिंग भी हो रखी है कि भाई मुझे काटने की जगह नहीं मिल रही थी। यानी फाड़ने की जगह मिल रही थी, काटने की जगह नहीं मिल रही थी। फिलहाल यहाँ से मैंने कहा यहाँ से गलत है काटना, कहीं और सी जगह देखते हैं। तो मैं यहाँ से एक बार काटने के बाद दोबारा मैं अब इस जगह ढूंढने लगा कहाँ से मेन जगह कहाँ है। तो यहाँ मुझे बैक साइड से की जगह मिली जो बिल्कुल ही सही जगह मैंने पाई। और ये पाते के साथ ही मैंने तुरंत ही इसके अंदर से एक रिंग लाइट का एक बॉक्स निकाला। मैंने कहा चलो इसे बाद में देखेंगे, फिलहाल अभी एक अंदर जो यंत्र है उसे भी देखते हैं वो क्या है। अब उस यंत्र को जैसे ही मैं बाहर निकालने की बहुत कोशिश कर रहा था, लेकिन वो निकलने का नाम नहीं ले रहा था। बिल्कुल ही जिद्दी था भाई साहब। अब मैं भी इतना जिद्दी कि भाई मैं फाड़ दूंगा इसे, फड़वा लूँगा, सॉरी फाड़ दूंगा। मेरे वर्डों पे गलत जज मत किया करो। खैर कैसे भी करके यार ये प्रोडक्ट निकला, और निकलने के बाद कुछ इस टाइप का प्रोडक्ट निकला। अब ये देखते हैं ये प्रोडक्ट निकलता कैसे है। अब निकलना यार, बहुत टाइम हो गया भाई, निकल जा, थका रहा। ओ ये बहुत सही। अंदर कुछ मिला नहीं, अंदर कुछ भी ऐसा कागज़ वागज नहीं था, तो इस गत्ते को हमने रखा बाहर। अब इसके अंदर से एक और यंत्र निकलता है। इस यंत्र का नाम है ट्राइपो। ओ माय गॉड, विन 94, सॉरी M24 का भाई। ओ भाई लगने में तो यार बिल्कुल ही ऐसा लग रहा है जैसे वन शॉट वन नॉक, पूरा किलिंग डेथ मशीन है भाई। देखने में तो भाई यंत्र और बिल्कुल स्मूथनेस भाई, चिकनी, और इधर से भाई साहब पूरा पिचकारी वाली फील दे रहा है। ओ यस ओ भाई सही है। चलो ये हमने कहा इसे चलो साइड में रखते हैं। अब यहाँ अपना जो मेन पार्ट है रिंग लाइट, जो हमारे फेस को ग्लो करेगा, चाहे आपकी शक्ल कैसी भी है लेकिन ये आपको ग्लो कर सकता है। ये आपके फेस को बहुत से ऐसे वर्ड लिखे हुए हैं, मेक फेस एंड आई एन ब्यूटी नाइट केयर ऑफ एक्सट्रीम, ऐसा करके, और यहाँ पे मेड इन चाइना लिखा था। इसको हम छुपाएंगे क्योंकि हमें पता है क्यों छुपाएंगे, हम दोबारा नहीं बताएंगे। और पीछे बैक साइड में बहुत सी ऐसी चीज़ लिखी हुई है, इसे छोड़ते हैं, ये बकचोदी है पूरी दुनिया भर की। अब आगे बढ़ते हैं, इस प्रोडक्ट को थोड़ा खोलने की कोशिश करते हैं। अब खोलने का जगह हम ढूंढते हैं। मेन जगह तो इसका ऊपर नीचे ही मिल जाता है। खैर ऊपर ओपन है एरिया। मुझे जहाँ तक ये प्रोडक्ट लग रहा है खुला हुआ है, क्योंकि ना तो कोई टेप वेप लगी हुई थी इस प्रोडक्ट के अंदर। ओ भाई, और ये हमारा प्रोडक्ट जैसे ही बर्थडे को निकाला तो कुछ अंदर से पेच वेच टाइप के कुछ निकले। भैया मैं डर गया, मैंने कहा ये पेच कहाँ से गिर गए। मैंने कहा पेच निकल गए तो भाई कहीं पे जोड़ूंगा क्या, लेकिन जब मैं देखता हूँ तो देखने के बाद पता चलता है कि ये पेच नहीं थे, ये तो हमारे प्रोडक्ट का सफ़ेद वाला टुकड़ा ही टूट गया है, जो मेन टुकड़ा होता है। अब मैं इसको देखते साथ ही मैं थोड़ा सदमे में पड़ गया। मैंने कहा जो चीज़ काम की थी वही टूटी हुई मिल गई, अब इससे ज़्यादा क्या किया जाए। समझ रहे हो ना, समझ रहे हो, समझ रहे हो। अब इसका क्या करें हम, कहाँ किसके गले में लटकाएं। यानी मेन प्रोडक्ट को ही आपने तोड़ के दिया है, क्या करना चाहते हो आगे। मेरे को कोई और चीज़ देखने का मन ही नहीं किया। अब तब भी मैं कोशिश कर रहा था कि क्या करें। अब थोड़ा सा फ़ोन लेना पड़ा अपने हाथ में, और वीडियो को आपको दोबारा यहाँ करीब से दिखाता है कि क्या क्या टूटा हुआ है। टूटा तो खैर मेन चीज़ है आपका जो एलईडी का पार्ट है वही टूटा हुआ है, और सब सामान तो मुझे समझ में ही नहीं आया कि क्या क्या टूटा हुआ। तो बाद में जुड़ने के बाद पता चलता कि वो टूटा था या नहीं टूटा था। फिलहाल जो चीज़ मेन थी वो सामने से दिख रही थी कि वो टूटी हुई है, और इसके बिना कोई भी काम नहीं होने वाला। मैंने जला के भी नहीं देखा कि ये जलने के बाद कैसी लगने वाली है ये, क्योंकि समझ रहे हो ना, दिल बैठ सा गया एकदम ही। अब क्या किया जाए इस प्रोडक्ट के ऊपर, हमने सोचा छोड़ो। तो गाइस जैसा कि देख सकते हो हमने क्या मंगाया क्या मिला। वाओ वाओ फ्लिपकार्ट वालों, एक बात बताओ, माना कि तुम यार सेल कर रहे हो, लेकिन ऐसा भी सेल मत करो कि भाई आधा चांद का टुकड़ा बना के दिया है तुमने, ईद का चांद अभी बना के दे दोगे क्या है। बहुत गंदा एक्सपीरियंस, कतई गंदा एक्सपीरियंस। समझ में नहीं आ रहा क्या किया जाए।
इन टुकड़ों को लेके मैं कहाँ जाऊँ, किसके पास जाऊँ मैं? मेरी तो हिम्मत ही नहीं हो रही आगे चेक करने की। आगे इस चांद से टुकड़े को देखो। चल, यह पहला एक्सपीरियंस था अनबॉक्सिंग का, वही फेल हो गया। मैं ये नहीं कहता यार फ्लिपकार्ट वालों की गलती है, हो सकती है ट्रैवल के दौरान ये टूट गया, क्योंकि ऐसा प्रोडक्ट है ये टूट सकता है ये। तो मैं टोटली गलती मैं फ्लिपकार्ट वालों की नहीं मानता, बट क्या करें यार, दिल टूट गया एकदम। ये बनने जो चीज़ बनानी थी वो बनी नहीं, जिस चीज़ के लिए बुलाया था मंगाया था, समझ रहे हो ना? बोला नहीं जा रहा, शब्द नहीं आ रही। अब तुम खुद ही समझदार हो यार। मैं ये नहीं कहता कि आप फ्लिपकार्ट से ऑर्डर मत करो, फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करो नो प्रॉब्लम, बट आप अपने प्रोडक्ट को अच्छे से पहले चेक कर लो कि वो रिटर्न पॉलिसी में है या नहीं है, रिफंडेबल है या नहीं है। और उसके बाद जो प्रोडक्ट आपको लगता है कि ये चीज़ ख़राब हो सकती है ट्रैवलिंग के दौरान, तो उसे ज़रूर एक बार ज़रूर चेक करना, चलाने से पहले उसकी वीडियो ज़रूर बनाना, क्योंकि प्रूफ सबको चाहिए होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर देना। थैंक यू।